क्या हाल चाल दोस्तों। आज तो मैं काफ़ी ज़्यादा थका हुआ हूँ पहली बात तो, और मैं अभी जा रहा हूँ जिम। और पूरे दिन आज बस ऑफिस का ही काम था, तो थकान तो हुई है, बट स्टिल आज हम कोशिश करेंगे कि शोल्डर है तो शोल्डर को अच्छे से ट्रेन करने वाले हैं हम। मोस्ट पॉसिबली मैं शोल्डर के साथ बाइसेप भी कंबाइन करने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए कि मैंने अपने बाइसेप को ट्रेन करा। तो देखते हैं क्या कर सकते हैं। अभी आइडियली यहाँ काफ़ी जाम है, पूछो मत, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है यहाँ पे। तो इतनी ट्रैफिक में तो मैं पागल हो जाऊँगा। कोई बात नहीं, थोड़ा घूमते हैं, देखते हैं। इस वक्त मैं हूँ सेक्टर 18 पे, और मुझे अभी जाना है सेक्टर 31। तो सेक्टर 18 से 31 जाने के लिए हमारे पास है एक बहुत बढ़िया फ्लाईओवर, जिसे हम पकड़ते ही पहुंच जाएंगे तुरंत सेक्टर 31। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पर यहाँ पे काफ़ी ट्रैफिक है, तो हो सकता है कि कुछ एक्स्ट्रा टाइम लग जाए। ऑलराइट, बहुत ही लंबी ट्रैफिक है सिग्नल पे, पूछो ही मत मुझे। आप किस शहर से देख रहे हो, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके शहर में ट्रैफिक कैसी होती है, मतलब बहुत ज़्यादा होती है, या फिर अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि नहीं ट्रैफिक हमारे शहर में बस ओके है, तो फिर ठीक है। इस वक्त मैं हूँ गुड़गांव में, और भाई गुड़गांव में लगती है बहुत ट्रैफिक, और ख़ासकर जब आप निकलो पीक आवर्स में तो आप पूछो ही मत। बट अगर आप जैसे गुड़गांव आ रहे हो, तो एक बार मैं आपको ये बता देता हूँ कि गुड़गांव में जो वीकेंड होता है बहुत बढ़िया होता है, क्योंकि यहाँ क्या है कि जैसे ज़्यादातर बाहर की गाड़ियाँ होती है, दिल्ली हो गया या आसपास की कहीं पंजाब से आ गए, जो लोग मंडे टू फ्राइडे यहाँ काम करते हैं, और फिर काम करने के बाद वीकेंड पे वो क्या करते हैं कि अपने अपने शहर चले जाते हैं, प्रोबेबली दिल्ली चले गए या नोएडा चले गए, है ना, जो जहाँ से वहाँ चले जाते हैं। तो वीकेंड्स पे अगर आप गुड़गांव घूमना चाहो तो आपको बहुत ही फ्री और बहुत ही खुला और बहुत ही बड़ा दिखेगा, है ना। बट जैसे ही आप वीकडेज़ में आते हो, प्रोबेबली मंडे टू फ्राइडे, आप अगर 7 से 9 के बीच निकलते हो शाम को, तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। आइडियली ये मेरा व्लॉग नंबर 2 है। अभी मैं इतना एक्सपर्ट नहीं हो गया हूँ बोलने के लिए, धीरे धीरे अभी मैं सीख रहा हूँ कि कैसे व्लॉगिंग करते हैं, कैसे बोलते हैं। तो अगर कोई गलती हो गई हो तो उसे माफ़ कर देना। ऑलराइट, कोई बात नहीं। चलो, मुझे पता है आप लोग बहुत अच्छे हो, मुझे माफ़ ज़रूर कर दोगे मेरी गलतियों के लिए, बट हम धीरे धीरे सीखेंगे। अभी ये व्लॉग नंबर 2 है। मैंने अपने आप से ये प्रॉमिस किया है कि मैं प्रोबेबली 500 व्लॉग्स डालूँ। अब मुझे ये नहीं पता कि 500 व्लॉग्स डालने में या 500 वीडियोस डालने में मुझे कितना टाइम लगेगा, बट एक कहीं ना कहीं दिमाग में एक ये गोल ज़रूर रहता है कि यार चलो 500 व्लॉग डाल देते हैं, क्या पता कुछ हो जाए। क्योंकि यार मैं भी जब कंटेंट क्रिएटर्स को देखता हूँ तो मुझे भी काफ़ी मन करता है कि यार मैं भी कुछ अच्छा करूँ, कुछ कंटेंट बनाऊँ, देख के मज़ा आता है बहुत। तो उससे इंस्पायर्ड हूँ मैं काफ़ी ज़्यादा। और कोई अपने बड़े कंटेंट क्रिएटर्स तो है ही, सौरभ जोशी व्लॉग्स हैं। अभी हाल फिलहाल में सौरभ जोशी काफ़ी फेमस भी हुआ है, तो मैंने उसका थोड़ा यूट्यूब चैनल भी थोड़ा स्क्रॉल करके देखा है। टोटल उसके 2200 वीडियोज़ है, बाय द वे 2200 वीडियोज़ है, और बंदा ने बहुत मेहनत की है, दिखता है मेहनत उसकी।
चैनल पे। तो आई होप हम भी इतना मेहनत कर पाए, फुल टाइम जॉब के साथ जितना ज़्यादा पॉसिबल हो पाएगा उतना हम करेंगे। ऑलराइट, बस आप लोगों का साथ चाहिए और तो क्या ही है। तो इस वक्त हम अभी है सेक्टर 17-18 के लिंकिंग रोड पे, है ना। बस ये सेक्टर 17-18 का लिंक रोड एक बार पूरा हो जाए, उसके बाद हम ले लेंगे अपना बड़ा वाला फ्लाईओवर। हालांकि ये पीक ऑफिस आवर्स है तो फ्लाईओवर में भी काफ़ी ट्रैफिक होने वाला है। तो देखते हैं व्हाट बेस्ट वी कैन डू। मेरे को तो अभी से ही ट्रैफिक लग रहा है, कोई बात नहीं। बाय द वे, आप लोग में से भी कोई गुड़गांव से हो तो मुझे ज़रूर बताना, बहुत अच्छा लगेगा अपने ही शहर से किसी को देखना, किसी को ढूंढना, है ना। खैर अपने देश से तो आप हो गई, एक अपनापन तो उसी से आ जाता है कि आप अपने देश से हो, भारतीय हो, और क्या चाहिए। देखो देखो टिर्रे वाले को देखो कैसे काटता है ये बंदा। उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता गाड़ी कहाँ है, क्या कर रही है, उसे बस ये है कि भाई मुझे जहाँ गैप दिखे मैं वहाँ डाल दूँगा। फिलिंग द ब्लैंक्स खेलते हैं ये ई रिक्शा वाले तो। पर ठीक है, 100 में 99 बेईमान, फिर भी मेरा देश महान, है ना। तो बाय द वे, मैं बस ये जानना चाह रहा था कि आप लोगों की फेवरेट कार कौन सी है। देखो हर इंसान का एक ड्रीम होता है कि मैं अपनी फेवरेट कार ले लूँ, है ना। और बहुत सारे लोग उस ड्रीम को पूरा करने के लिए बहुत मेहनत भी करते हैं। किसी का तो मोटिवेशन ये होता है कि यार मुझे ये वाली गाड़ी चाहिए तो इस गाड़ी के लिए मैं मेहनत करूँगा। तो और वो मेहनत सक्सेसफुल भी होती है, ऐसा नहीं है। किसी का मोटिवेशन ये होता है लाइफ में कि मुझे लाइफ में कुछ बड़ा करना है। बड़ा करने से ये मतलब है कि लाइफ में मुझे लोगों की लाइफ में कुछ इम्पैक्ट क्रिएट करना है, मैं कुछ ऐसा करूं कि लोग मुझे याद रखें। तो सबका अपना अपना लाइफ का एक पर्पस है जो कि कुछ भी हो सकता है ना। अब हमने हाईवे पकड़ लिया है। मुझे आज हाईवे में थोड़ा सा कम ट्रैफिक दिख रहा है, मतलब फ्लाईओवर जो है ये वाला थोड़ा कम ट्रैफिक दिख रहा है। होपफुली हमारी जर्नी कम ट्रैफिक वाली हो आज और हम थोड़ी जल्दी पहुंच जाए, क्योंकि यार मेरी ऑफ़िस अभी तक ख़त्म नहीं हुई है, तो मेरा ऑफ़िस अभी भी चालू है। तो आई डोंट नो कि अगर मुझे कोई रीच आउट कर रहा होगा, क्योंकि मेरा फ़ोन भी एक्चुअली होल्डर में लगा हुआ है तो मैं फ़ोन भी नहीं चेक कर पा रहा हूँ। बट देखते हैं। काफ़ी कम ट्रैफिक है, कितना मज़ा आ रहा है चलने में। हम आराम से 60-70 की स्पीड में क्रूज़ कर रहे हैं और काफ़ी कंफर्टेबल और अच्छी जर्नी चल रही है अभी तक। आई डोंट नो कितना लाइट है और कितना अंधेरा है, तो आप मुझे देख भी पा रहे हो कि नहीं, है ना।
ट्रैफिक स्टार्ट हो चुका है बाय द वे। बहुत फ्रस्ट्रेटिंग होता है कभी कभार ये ट्रैफिक। ऑलमोस्ट हम पहुंचने वाले हैं आई गेस। मेरी तो यार बहुत आंखें जल रही है आज। कम से कम मैंने सुबह से नहीं भी तो 8 से 9 घंटा स्क्रीनिंग करा होगा। और इतना स्क्रीनिंग कर कर के यार एक तो सर दर्द हो गया है, ऊपर से आँख भी जल रही है। और अभी एक मैं यहाँ चल रहा हूँ तो लोग यहाँ कोई भी डिपर मारते ही नहीं है, लोग अपर पे ही चलते हैं बिल्कुल। और वो डायरेक्टली आँख में जब रिफ्लेक्ट करती है ना तो बिल्कुल ऐसा मानो कि भैया पूछो मत। बाय द वे इधर सेक्टर 31 और 32 में गूगल की भी ऑफिस है, जो कि बहुत लोगों की ड्रीम कंपनी होती है। तो होपफुली मैं आपको दिखा पाऊँगा अगर थोड़ा और हम आगे की तरफ गए तो। अगर दिखे तो मुझे बताना। काफ़ी अच्छी ऑफिस है, पूरी बिल्डिंग ले रखी है इन्होंने, 3-4 बिल्डिंग पूरी कंप्लीट बिल्डिंग ले रखी है और अच्छा ऑफिस बनाया है। मेरे एक दो दोस्त इसमें काम भी करते हैं तो उन्होंने बताया कि खाने पीने का भी काफ़ी बढ़िया मिलता है उसके अंदर। शेफ़ रहेगा, आपको जो भी खाना है आप अपने हिसाब से बनवा लो, खा लो, है ना। मतलब मस्त ऑफिस है, एनवायरनमेंट अच्छा है। चलो अब हम ये क्या करने वाले हैं, अब हम हाईवे से एग्ज़िट लेने वाले हैं। और ये हमने लिया हाईवे से एग्ज़िट। जैसे अब हम हाईवे से एग्ज़िट लेंगे अब हमें जाना होगा यू टर्न लेके स्टार मॉल की तरफ। स्टार टावर है इस तरफ, है ना। तो ये सामने वाली गाड़ी भी वहीं जा रही है। एक तो जिनके पास, मुझे ये भी सोचना होगा कि पार्किंग की अवेलेबिलिटी क्या है। पार्किंग मिलेगी तो बहुत दिन बढ़िया है, पार्किंग नहीं मिलेगी तो फिर आगे जाना पड़ेगा। मारुति सुजुकी वाले एक पार्किंग है, वहाँ पे पार्क करना पड़ेगा। तो आई एम होपिंग कि आज पार्किंग मिल जाए। पार्किंग तो क्या है, मतलब वो रोड साइड ही हम लगाते हैं, बट स्टिल वहाँ भी जगह फुल होता है, तो वो भी एक कंसर्निंग बात है। देखते हैं क्या होता है। स्कोडा कुशैक बढ़िया गाड़ी है, स्कोडा कुशैक। लोग ही लोग हैं,
पॉपुलेशन बहुत है इंडिया की, मुझे ये लगता है। और रोड पे ही खड़े हो जाते हैं आराम से, रोड पे खड़े होके बात कर रही है, नहीं कि थोड़ा साइड खड़े होके बात कर ले। यहाँ तो मुझे फुल ही लग रहा है हिसाब किताब। देखते हैं कहाँ लगा सकते हैं गाड़ी को। इतनी बाइक्स लगती है ना यार। चलो तो व्लॉग को यहीं एंड करते हैं, हम पहुंच चुके हैं जिम। मिलूंगा मैं अगले व्लॉग में, बाय बाय।